देवदूत साजिले जवान बन्यारे फसिथिबा दुईटी परिवारर 10 जन परिवार सदस्यଙ୍କୁ उद्धार करिसेंती एनडीआरएफ टीम। 2 दिन धरी एही दुई परिवारर 10 जन सदस्य भद्रक जिल्लार धामनगर ब्लॉक कठार निकट बांकसाही गाँव में बन्या घेर रहिथिले। एनडीआरएफ टीम पहुंची सेमानंकु बोट माध्यमरे लाइफ जैकेट पिंधाई सुरक्षित स्थान को आनिथिले। सब तोड़े बस हां तोड़े पूरा तोड़े एटा उठा पिला तू आगु गलु सब्सक्राइब करंतु संकेत टीवी यूट्यूब चैनल को एवं बेल आइकन को दबांतु ताजा न्यूज सबुठारु आगे देखिबा पई।